जैसा कि मैं समझ देता हूँ छत में कबूतरों को लौट खाता हूँ। लौट खाने में सारे कबूतर के बाहर निकल जाते हैं। फिर लौट के अंदर देखता हूँ तो मेरे वाइट वाले कबूतर ने दूसरा बच्चा निकाल दिया था। कमेंट के जरूर बताना। रैबिट का केज खोल के रैबिट को भी घास दे देता हूँ खाने के लिए। मेरा रैबिट भी घास खा रहा है बहुत अच्छे से। उसका केज बंद कर देता हूँ। केज बंद करने के बाद कबूतरों को फिर मैं दाना देता हूँ खाने के लिए। मेरे सारे कबूतर दाना खा रहे बहुत अच्छे से। कुछ देरी बाद कबूतरों को पानी देता हूँ पीने के लिए। मैं सारे कबूतर को पानी पी देता हूँ बहुत अच्छे से। दाना पानी खिला कर लौट कर देता हूँ कबूतरों को। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर देना।